दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो बहुत ही अहम है, ख़ास तौर पर उन हज़रात के लिए जिनकी मुर्गियां सांस की आवाज़ आ रही है, मुर्गियों को सांस की आवाज़ आ रही है, नाक से पानी बह रहा है, आंखें बंद हैं, मुर्गियां सुस्त हो रही हैं, अंडों की प्रोडक्शन बंद होगी। तो मैं हूं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं एम आसिफ चिक्स फार्मिंग। इस मुर्गी को देख रहे हैं, इसकी अलामात मैंने चंद बताई हैं, आगे तफसील बताता हूं, साथ रहिएगा। आज एक अहम बात करेंगे एक बहुत मशहूर और ताकतवर दवा के बारे में जिसका नाम है ब्रोमोडॉक्स WSP। ये दवा ख़ास तौर पर CRD, नज़ला, खांसी, सांस की बीमारी के लिए इस्तेमाल होती है। तो दोस्तों गोल्डन मिश्री मुर्गियाँ हमारे पास अंडों की पैदावार ज़बरदस्त तरीके से दे रही हैं ये, मगर अभी इसको सांस का मसला आपको सामने नज़र आ रहा है। तो इसका टॉपिक यही है दोस्तों, ब्रोमोडॉक्स कोई आम दवा नहीं है। मैं आपको दवाई बता देता हूँ, दिखा देता हूँ। लें जी, ये है ब्रोमोडॉक्स। ब्रोमोडॉक्स है, बहुत ही ताकतवर दवाई है। इसमें आप देखें 3 चीज़ें हैं, टैलोसिन है, टैलोसिन, डॉक्सीसाइक्लिन, ब्रोमैक्सिन। अब आपको तफसील से बताते हैं किन चीज़ों के लिए ये इस्तेमाल होती है। ये तीनों मिलकर मुर्गियों के सांस के निज़ाम को ठीक करती हैं। ठीक करती हैं। टैलोसिन नंबर 1, टैलोसिन CRD मैकोप्लाज्मा को ख़त्म करता है। डॉक्सीसाइक्लिन बैक्टीरिया इन्फेक्शन पर काम करता है। नंबर 3, ब्रोमैक्सिन बलगम को पतला करके सांस आसान बनाता है। ये दवाई हमने इनको दी है, आपको दिखा रहा हूँ। मुर्गियों को देखें ज़रा गौर से, ये सांस के आर्जे में मुब्तला है। ये मैकोप्लाज्मा और CRD का इकट्ठा अटैक हुआ है। अटैक कैसे हुआ है ये आपको बताता हूँ। मेरी अपनी गफलत थी, मैंने ला के देसी मुर्गियाँ इसके अंदर छोड़ दी कि तो वो एक मुर्गी को सांस का मसला पड़ा, बकाया सारी ही इसमें मुतासर हो गई। इधर देखें, ये धूप की तरफ आके अब जमा हो चुकी हैं और वहाँ पे बैठी हुई हैं और मुंह खोलकर सांस भी ले रही हैं, मगर ये करीब नहीं आने दे रही। इधर देख लें आप, ठीक है ना, ये काफ़ी मुतासर हुई हैं। फ्लाग हमारा काफ़ी डिस्टर्ब हो गया है। तो अभी इसको हमने दवाई के टॉपिक पे बाद में बात करेंगे। पहले आपको अंडे की प्रोडक्शन दिखा लूँ। माशाल्लाह अंडे हमारे हुए हैं, अंडे दे रही हैं ये मुर्गियाँ। इधर देखें, इधर भी पड़े हुए हैं। इसके अलावा ये रहा वो असील मुर्गा, और इसके अलावा भी असील मुर्गियाँ हैं हमारे पास। इधर भी अंडों का ढेर लगा हुआ है और इधर मुर्गी के नीचे भी अंडे हैं। तो दोस्तों सूरत हाल काफ़ी गंभीर है। तो इस चीज़ से निजात के लिए, अपनी मुर्गियों को ठीक करने के लिए हमने जो मेडिसिन के बारे में बता रहे हैं, आगे बता रहा हूँ क्या करना है। ये रही वो देसी मुर्गियाँ, ठीक है जी। देसी मुर्गियाँ जो लाए हैं, इकट्ठा किया है और शेड में बीमारी सारी फैल गई है। हालांकि जहाँ से लाए थे बिल्कुल ठीक थी, एक्टिव थी, ये भी ढीली हुई, साथ में हमारा सारा फ्लाग मुतासर हुआ था। ये गलती आपने नहीं करनी। कोई भी मुर्गियों के अंदर नई ब्रीड लाकर ना रखें, नहीं तो मेरे जैसी सूरत हाल आपको पड़ सकती है। मगर आगे में हम दवाई का बताएंगे कैसे अब इस मसले से निकलना है। अच्छा जी, आते हैं असल टॉपिक की तरफ। इसलिए ये दवा सांस की बीमारियों में बहुत मौसर है। ब्रोमोडॉक्स जो मैंने नाम दिया है, किन बीमारियों में दिया जाता है? तो दोस्तों ब्रोमोडॉक्स ख़ास तौर पर इन बीमारियों में इस्तेमाल होता है। जैसा मैंने अभी वीडियो में मुर्गियों को दिखाया था आपको कि कैसे ये मैकोप्लाज्मा में मुब्तला हो गई हैं, सांस ले रही हैं मुंह खोल खोल कर, और बड़ी यानी कि भी डिस्टर्ब हुआ है हमारा फ्लाग। अच्छा जी, CRD क्रॉनिक डिस्पेरिटी डिसार्जेज है जी। नज़ला ज़ुकाम होता है, इसके अंदर नाक से पानी आता है, सांस में खरखराहट, खांसी, छींकें, आँखों का बंद हो जाना, सर को पंखों में छुपाना। लें जी, ऐसे कुकड़ से बन के खड़े हो जाना। देखें ना आप इनकी हालत और कंडीशन, कैसे ये खड़ी हैं, गर्दनें इन्होंने पीछों को झुका ली हैं और अजीब सी कंडीशन में ये खड़ी हो गई हैं। ये फीड कम मिकदार के अंदर खाती हैं, बहुत कम फीड इन्होंने कर दी है खाने। मैं आपको डब्बे भी दिखाता हूँ।
ये देखें सुबह की इन्होंने फीड नहीं खाई, ये बीमारी की अलामत दिखा रहा हूँ आपको। डब्बे बिल्कुल फीड के साथ आधी फीड खाई है बकाया, यानी कि भी भरी पड़ी है। इस मुर्गी को भी देख लें, ये भी इस कंडीशन में खड़ी हुई है। ये लें जी, करीब करके दिखा दें। तो ये काफ़ी डिस्टर्ब हुआ हमारा माल। फीड कम खाना, अगर आपकी मुर्गी ये अलामत दिखा रही है तो समझ लें कि ब्रोमोडॉक्स की ज़रूरत है आपको। ये कंडीशन हो गई है तो समझ लें ब्रोमोडॉक्स की ज़रूरत पड़ गई है आपको। अंडे वाली मुर्गियां हैं, इस्तेमाल पकड़े इस्तेमाल कैसे करवाना है। बहुत से लोग पूछते हैं क्या ब्रोमोडॉक्स अंडे वाली मुर्गियों को दे सकते हैं। जी हाँ, दे सकते हैं दोस्तों। दवा के दौरान अंडों की पैदावार थोड़ी कम हो सकती है, बेहतर है दवा के दौरान अंडे इस्तेमाल ना करें। 3 से 5 दिन के बाद अंडे नॉर्मल हो जाते हैं, मेडिसिन का असर जो है ना कम हो जाता है। दोस्तों, सेहतमंद मुर्गी ही अंडा ज़्यादा देती है, बीमार मुर्गी कभी भी अच्छी प्रोडक्शन नहीं दे सकती। इसलिए हमें अब ये वाली डोज इनको देनी है। इधर देखें, डंडों के नीचे खड़े होने का मकसद समझ रहे हैं। ये तंदुरुस्त होती मुर्गियां तो डंडों के ऊपर बैठी होती, डंडे के नीचे आने का मकसद ये है कि इनको तकलीफ़ है सांस का। अच्छा जी, इसकी सही डोज, बड़ी मुर्गियां अंडे वाली हैं, 1 ग्राम ब्रोमोडॉक्स 1 लीटर साफ़ पानी में 3 से 5 दिन मुसलसल पिला सकते हैं। पानी के अलावा और कुछ नहीं देना। छोटे चिक्स हैं तो 2 लीटर पानी में 1 ग्राम डालना होता है। 3 दिन काफ़ी होते हैं, ज़्यादा दिन ना रखें। याद रखें, ओवरडोज ख़तरनाक हो सकती है। दोस्तों, ये पहले भी मैंने एक बार इस्तेमाल की थी, गर्मियों में करवा बैठा था, काफ़ी मेरा नुकसान हुआ था। ये ब्रोमोडॉक्स जो है ना सर्दियों की बीमारी के लिए होती है। ये तकरीबन सर्दियों में ही मैकोप्लाज्मा की ज़्यादा बीमारी होती है, और CRD वाला मसला जो है ना ज़्यादातर ये सर्दियों की दवा है और सर्दियों के लिए ही हम इस्तेमाल करवाते हैं। गर्मियों में जब भी मैंने इसको इस्तेमाल करवाया है तो मैंने कभी इसके फ़ायदा नहीं लिया, नुकसान ही हुआ है। बस एहतियाती तौर पर दवा दें तो फ़ायदा होता है। इधर देखें, धूप में आकर बैठी हुई हैं मुर्गियाँ। अच्छा, दवा देते वक्त एहतियाती तदबीर क्या करनी है दोस्तों, ये हिस्सा बहुत अहम है। दवा के साथ कोई और एंटीबायोटिक नहीं देनी, वैक्सीन के साथ इस्तेमाल नहीं करनी। नंबर 3, गंदा पानी इस्तेमाल नहीं करना। नंबर 4, धूप में रखा हुआ पानी ना दें। ठीक है जी, मुर्गियों को आपने धूप में नहीं रखना, और सॉरी, पानी को धूप में नहीं रखना। ताज़ा पानी, रोज़ाना नया महलूल, बर्तन साफ़ रखने हैं। बर्तन अपने साफ़ रखने हैं, बिल्कुल साफ़ और शफाफ। अगर ये एहतियात करें तो दवा 100% काम करेगी। जो हमने एहतियाती तदबीर आपको बताई, अगर ये एहतियाती तदबीर करेंगे तो दवा आपकी 100% काम करेगी। देख रहे हैं ना मुर्गियों की कंडीशन, इसको देखें, इसका गला भी सूज रहा है। सामने वाली मुर्गी देखें, आंखें बंद की हुई हैं। ये अलामत होती हैं इन मुर्गियों की। आम गलतियां जो लोग करते हैं, एक दिन दवा देकर छोड़ देना। दूसरी गलती, सही मिकदार का ख्याल ना रखना। तीसरी गलती, हर बीमारी में यही दवा देना। और चौथी गलती, सर्दियों में शेड खुला रखना। दोस्तों, दवा के साथ साथ शेड मैनेजमेंट भी ज़रूरी है। सर्दियों में CRD से बचाव के लिए हवा का तेज़ रुख बंद करें, शेड खुश्क रखें, रात को ठंडी हवा ना लगे, नमी कम रखें, सफाई का ख़ास ख्याल रखें। याद रखें, सर्दी, नमी, CR जमा, ये दोनों चीज़ें CRD को दावत देने वाला काम है। तो नतीजा और दोस्तों खुलासा ये है, ब्रोमोडॉक्स एक बेहतरीन दवा है और सांस की बीमारी में बहुत CRD में फ़र्क डालती है। सफाई और मैनेजमेंट लाजमी है। अगर आपने दवाई सही तरीके से दी तो 3 से 4 दिन में वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें। कोई सवाल हो तो कमेंट में ज़रूर पूछ लें। मैं हूं आपका भाई मोहम्मद आसिफ, एम आसिफ चिक्स फार्मिंग। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। जो मेरे से हो सका मैंने करने की कोशिश की है आप दोस्तों के साथ। मेरा फ्लॉग जो है ना, खुद मेरी अपनी कोताही की वजह से इस नौबत तक पहुंचा है कि मैंने देसी मुर्गियां ला के रखी। और आपको ये वीडियो देखकर अंदाज़ा हो जाएगा कि 3 से 4 दिन पहले की मेरी वीडियो जो है ना, असील मुर्गियाँ और मुर्गों वाली भी साथ में चल रही थी। जैसे ही असील ला के इनके साथ छोड़े हैं, ये वाला मसला मेरे सारे बर्ड्स के साथ हो गया है। पहले कोई बीमारी, कोई एक्टिविटी नहीं थी, अब असील भी बीमार है और ये वाला मेरा माल भी बीमार है।
तो ठीक है दोस्तों, दुआओं में हमें याद रखिएगा।